दुनिया में कोई ऐसा इंसान नहीं जिसे छींक ना आती हो, ताहम अगर इसकी तादाद यौमिया हज़ारों में पहुंच जाए तो फिर यह शर्मनाक हो सकता है। अमरीकी रियासत टेक्सास की रिहायशी किल्टन नामी लड़की इस तरह की परेशानी में मुब्तला थी। 2015 में एक टीवी शो में इंटरव्यू देते हुए किल्टन ने इंकशाफ किया कि उसे एक दिन में 12,000 से ज़्यादा बार छींक आती है। इन छींकों के सबब उसे बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। वो ना सिकुड़ जा सकती थी और ना किसी दोस्तों से मिल Even in सकती my थी। dreams, I दिन में sleep. 12,000 से ज़्यादा छींक आने की वजह से उसकी ज़िंदगी बदल गई थी। वह बाज़ दफ़ा एक जुमला भी पूरा नहीं बोल पाती थी।